वो इसलिए मज़ा आता है। मैं जा रहा हूँ यूनिवर्सिटी, 10 बजे लेक्चर है मेरा। तो मेट्रो स्टेशन में वैसे इजाज़त नहीं है वीडियो बनाने की, मेट्रो में चलते हैं। आज तो बहुत ज़्यादा है, बहुत कुछ करने को है। लेक्चर्स हैं, फिर फंक्शन है यूनिवर्सिटी का, और बहुत कुछ काम करने हैं आज। तो फिर मिलते हैं लेक्चर्स के बाद। लेक्चर एंड हो गए हैं, तो अब हम जा रहे हैं चेज़अप को सामान लेना। वहाँ से सामान ले लिया चेज़अप से जो लेना था। अब जाना है घर, और घर जाके फंक्शन की प्रिपरेशन करनी है। तो अभी मैं यूनिवर्सिटी से तो आ गया हूँ, मैं घर जा रहा हूँ। भाई को कॉल की है, वो लेने आएगा मुझे स्टेशन से। सवा 1 हो रहे हैं और मैं घर आ गया हूँ। अब मैंने बालों की सेटिंग करवानी है, नाई के पास जाना है। उसके बाद एक और चीज़ ढूंढनी है, बहुत सारे काम है। स्मोक बॉम्ब लेने हैं, स्मोक बॉम्ब। अब तो ज़ुबान भी फिसल रही है। उसके बाद तैयार होना है, नहाना है। उसके बाद तैयार होना, नहाने के बाद तैयार होना है, और फिर जाना यूनिवर्सिटी, वहाँ पे फंक्शन है। तो फिर मिलते हैं। सारे काम भी हो गए हैं, कटिंग भी करवा ली है, कट भी बनवा ली है, तैयार भी हो गए हैं। अब बस जाना है यूनिवर्सिटी। वहाँ से फिर यूनिवर्सिटी वाले हमें मेन कैंपस लेके जाएंगे, सिटी कैंपस से। तो 4 बजने वाले हैं, तो फिर चलते हैं। हाँ जी, तो अब हम आ गए हैं सिटी कैंपस में अपनी यूनिवर्सिटी के। अब हमने जाना है मेन कैंपस में। ये मेरे कुछ दोस्त हैं, समी नहीं, तो फिर चलते हैं फिर मेन कैंपस में। अब हम जाने लगे हैं, बस आ गई है सिटी कैंपस से मेन कैंपस की तरफ। यस सर, चलो मिलते हैं फिर। पहुँच तक गए हैं हम, मेन कैंपस पहुँच गए हैं। वहाँ पे लाइट नहीं थी, इसलिए मैं यहाँ पे आया। तो चलते हैं अंदर, फिर अंदर जाके दिखाता हूँ आपको। फाइनली मैं तो अंदर आ गया हूँ। बड़ी सख्ती की हुई जिन्होंने, बगैर पास के लोग अंदर आने नहीं दे रहे थे। हम आ गए अंदर। हाँ, हम आ गए हैं अंदर, हम आ जा गए रहे हैं। अंदर। देखते हैं क्या किया हुआ है इन्होंने। इधर जाना है, ये देख। हमारी क्लास वाले
सेल्फीज ले रहे हैं, सेल्फीज। हाँ पिक्स बनाओ हमारी। हाँ बनाते हैं पिक्स तुम्हारी। ये भी है। चांद को मिल गई चांदनी तो सितारों का क्या होगा, चांद को मिल गई चांदनी तो सितारों का क्या होगा, मोहब्बत एक से कर ली तो बाकी हजारों का क्या पाकिस्तान से मिली मुझको ये हड्डी, जिसमें यही बयान थे कि देख कर चला करो एतजाज साहब, कभी हम भी तो इंसान थे। जी मज़ा आ रहा है। समझ नहीं आ रहा था वॉशरूम का, मैं उसके बाद वॉशरूम आया था। ये यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग है, चेक करें कितनी लंबी है। हाँ जी आप शोर मचाई आ रहे हो, ज़रा आओ ना कैमरे में, ज़रा नज़र आया आपको कौन सा ये बंदा शोर मचाई जा रहा था यार। वो ना आवाज़ बोल के मज़ा आता है, वो इसलिए मज़ा आता है। हाँ जी फंक्शन एंड हो गया है, अब खाना खाना है हमने। तो खाना खाने के बाद हमने वापस यूनिवर्सिटी आना है, वहाँ से अपनी बाइक्स वगैरह जिस पे भी आए हैं हम, फिर हमने अपने घर जाना है। बहुत सर्दी हो रही है यहाँ पे ना, बहुत लेट कर दिया हम लोग। नहीं आप क्या कर रहे हो? ओ यार हम एंजॉय कर रहे हैं यार, यहाँ कुछ नहीं था आ तो रहे। चलो फिर मिलते हैं बाद में। Bonnie and Clyde, you can have whatever you like when it's you and I. We can have the world.